व्यू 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 को ओ ये घूम रहा है, इसको यहाँ रख दो। बस को देखो ये चल रही है। वो ओ ओ यहाँ पे रुक गई। चलो हम इसको फिर से लेके चलते हैं। ये आ गई यहाँ से। यहाँ पे रेड कलर की एक गाड़ी बची है, छोटी वाली। चलो इसको भी ले चलते हैं। थोड़े से पता ये आ गई यहाँ पे। हम अब इस ट्रेन को ले जाएंगे, लेकिन हमारी ट्रेन नहीं है तो चल रही है। तो कोई बात नहीं, हम इसको ले जाते हैं उन्हीं खिलौनों के पास। वो हमारे यहाँ पे ट्रेन आ गई।